لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله المولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم المكين الرؤوف الرحيم دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا في الجنه بالقران يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد تبت القمر لا يمكن الصناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر وكل ولي له قدم واني على قدم النبي بدر الكمالي نظرت الى بلاد الله جمعا تخردلت على حكم اتصالي تمام حمد و ثنا تعریف و توصیف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں جو ایسا اول ہے کہ جس سے پہلے کوئی اول نہ تھا جو ایسا آخر ہے کہ جس کے بعد کوئی آخر نہیں ہوگا اس نے اپنی قدرت اور منشا سے جیسا چاہا اس کائنات کو تخلیق فرمایا دوستو جسے وہ عزت دے اسے ذلت دینے والا کوئی نہیں اور جنہیں ذلت میں وہ مبتلا کرے انہیں عزتوں کے تاج عطا کرنے والا کوئی نہیں ہم سب اس کے محتاج ہیں وہ کسی کا محتاج نہیں ہم اس کے طلبگار ہیں وہ کسی کا طلبگار نہیں ہمیں کھلاتا بھی وہی ہے پلاتا بھی وہی ہے اور خود نہ کچھ کھاتا ہے نہ پیتا ہے لاکھوں درود کروڑوں سلام ہو نبی رحمت شفیع امت انیس بے کسا چار ساز درد مندہ ہم غریبوں کے غم گسار ہم فقیروں کے ثروت شہریار ارم تاجدار حرم نو بہار شفاعت شب اسرا کے دولہا نو شرع بزم جنت دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل خسرو خوباں سیاح لامکاں وجہ کن فکاں در اللہ المقنون سر اللہ المخزون عالم ما کان و ما یکون آب و گل انبیاء جان و دل اصفیاء مطلع ہر سعادت مقطع ہر سیادت خلاصہ کائنات فخر موجودات حضور احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر کہ جن کا وجود مسعود کائنات کی پیدائش کا سبب بنا محترم پیارے دوستو انتہائی سعادت مند ہیں اہل خانہ کہ جنہوں نے اس عالیشان محفل کا اہتمام کیا اور خدا کی قسم حضور غوث اعظم کا جو ذکر ہے یہ وہ ذکر ہے کہ جب تک حضور غوث پاک نہ چاہیں تو کوئی نام حضور غوث پاک کا اپنی زبان پر نہیں لے سکتا آپ سب کی توجہ چاہوں گا زیادہ لمبی گفتگو میں بھی نہیں کروں گا کیونکہ پیچھے نعت زیادہ ہیں اور میں اپنی گفتگو کو بڑی اختصار کے ساتھ کروں گا لیکن آپ سب توجہ دیں گے انشاءاللہ نہیں پیچھے والے دیں گے انشاءاللہ دیکھیے میں جہاں پر پیسہ لگاتا ہوں نہ چاہتا ہوں وہاں پر نفع ملے انسانی فطرت ہے کہ نہیں دوستو ہم چاہتے ہیں پیسہ وہاں لگائیں جہاں پر نفع زیادہ ہو ہے نہیں فطرت انسانی ہماری فطرت ہے کہ ہم وہاں پیسہ لگاتے ہیں کہ جہاں نفع زیادہ ہو تو ہم نے اپنے وقت کو یہاں اس محفل میں لگایا 8:30 بجے سے یہ محفل یا 8 بجے سے محفل شروع ہوئی بھی ہوگی وہ یقیناً ابھی 10:15 10:30 کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں تو یہ وقت آپ لگا رہے ہیں اور انسان وقت کے پیسے لیتا ہے 8 گھنٹے کی سیلری 25,000 کسی کو 20,000 کسی کو 15,000 مل رہی ہے تو میں یہ کہتا ہوں ہر جگہ ہم وقت دیکھ کر کے نفے کو دیکھتے ہیں کہ نفع کتنا مل رہا ہے لیکن کیسی عجیب سی بات ہوگی اللہ اور اس کے رسول کے لیے وقت نکالا یہاں پر نفع نہ دیکھیں بھائی یہاں پر بھی تو نفع دیکھنا چاہیے نا کہ نفع کتنا ملے گا تو میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں آپ کو نفع ڈبل ملے گا انشاءاللہ کریں گے عمل کون کون کرے گا ذرا ہاتھ اٹھا کے دکھائیے مجھے میں آپ کو وہ طریقہ بتانے جا رہا ہوں کہ جس سے آپ کو نفع ڈبل ملے گا انشاءاللہ دیکھیے اس ذکر کی محفل میں بیٹھنے کا ثواب تو ملے گا مگر ساتھ ساتھ آپ کچھ کہتے بھی رہیں گے نا تو ملائکہ اس کو لکھتے بھی رہیں گے بھائی آپ بیٹھے ہیں ثواب کا میٹر جاری ہے آپ کے
लेकिन जब तक आप खामोश बैठे हुए तो फकत सिर्फ बैठने का सवाब मिल रहा है। जैसे ही आप जबान से कुछ निकालेंगे किरामन कातिबीन लिखना भी शुरू कर देंगे, तो गोया के आप जो कहेंगे किरामन कातिबीन लिखना शुरू कर देंगे। तो बैठने का सवाब वाला मीटर तो जारी होगा, लेकिन साथ साथ आप कहते रहेंगे तो उसकी वजह से किरामन कातिबीन नेकियां लिखते रहेंगे। देखिए अभी भी कहानी किसी ने क्या कहना है, नहीं पीछे वाला समझ में नहीं आई शायद पीछे वालों की, भाई जब आप कहेंगे तो वो लिखेंगे ना, तो आपने क्या कहना है फिर? जब आप ये कह रहे हैं तो हमारा यकीन है कि किरामन कातिबीन का कलम लिखने लग गया है, चलने लग गया है और आपके नामा अमाल में सवाब का जखीरा होने लग गया। मैं ये कह रहा था कि देखिए हुजूर गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह वो शख्सियत, आज हुजूर गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह का 11वीं शरीफ की महफिल है और उर्से गौसुल वरा मनाया जा रहा है, तो मैं ये देख रहा था कि यार ये इतने ज्यादा लोग और ऐसे अपनी तवज्जो के साथ वो बैठे हैं और जिक्र गौसुल वरा को समाप्त कर रहे हैं, जिक्र मुस्तफा को सुन रहे हैं, तो यकीनन ये सुनने वाले जो हैं, आज तो लोगों के पास वक्त नहीं है ना, ये सुनने वाले आ कहां से गए? तो मुझे वो वाकया याद आया हुजूर गौसे पाक का। मैंने तो शुरू गुफ्तगू को यहीं से करनी थी लेकिन आपकी तवज्जो के लिए कि आप तवज्जो देंगे तो शायद मेरे ख्याल से मेरे आने का मकसद भी अदा हो जाए और आपके बैठने का मकसद भी अदा हो जाए। ये देखिए हुजूर गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह जब तक ना चाहे ना तो कोई उनका जिक्र भी नहीं कर सकता। इसकी वजह क्या है? गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह एक जगह से गुजर रहे थे, तवज्जो चाहूंगा आपकी, एक जगह से गुजर रहे हैं, आपका खास मोतकिद जो आपसे मोहब्बत करने वाला था वो आपके साथ साथ था। अब आप देखिए कि हम अपने पीर के साथ करीब करीब चले तो हमारे लिए कितनी फखर की बात होती है, और वो हुजूर गौसे आजम के साथ साथ चल रहा था उसके लिए कितनी फखर की बात होगी। अब वो हुजूर गौसे आजम के साथ साथ चल रहा है, जरा तवज्जो देखिए, वो साथ साथ चल रहा है लेकिन जो कोई हुजूर गौसे आजम को देखता दूर से देखकर कहता अस्सलामु अलैकुम और चले जाता, दूर से देखता और हाथ उठाता और चले जाता। वो जो करीब चल रहा था उसके दिल में ये बात आई कि ये यार ये आज क्या वक्त आ गया। हुजूर गौसे पाक जैसे ही घर से बाहर निकलते थे तो लोगों का हुजूम आपको घेर लेता था, लेकिन आज जो आता है वो दूर से हाथ उठाता है और चले जाता है, दूर से हाथ उठाता है चले जाता है। गौसे पाक के आज कोई करीब क्यों नहीं आ रहा? उसके दिल में ये बात आई कि ये क्या हो गया। वो गौसे आजम जो घर से बाहर निकले तो लोगों का हुजूम लग जाए और आज लोग करीब भी नहीं आ रहे, दूर से हाथ उठाते हैं चले जाते हैं। अभी दिल में ये बात आई रही थी उसकी, ऐसा कैसे हुआ? अचानक से दोस्तों देखिए आनंद फानंद क्या हुआ, वही लोग जो दूर खड़े होकर के आपको सलाम कर रहे थे अचानक से करीब आकर आपसे हाथ मिलाने लगे, दस्तबूसी करने लगे, और देखा आनंद फानंद इतना हुजूम जमा हो गया कि वो जो गौसे पाक के करीब खड़ा था सबसे पीछे खड़ा हो गया। कहां चले गया? पहले कहां पर था? बिल्कुल गौसे पाक के साथ था। आनंद फानंद रस लगा, लोग हाथ मिलाने वालों का ऐसा हुजूम हुआ, दस्तबूसी करने वालों का ऐसा हुजूम हुआ, अकीदत रखने वालों का ऐसा हुजूम हुआ कि अल्लाह अकबर, वो जो करीब खड़ा था सबसे पीछे खड़ा हुआ। अब दिल में क्या बात आई? देखिए पहले बात ये थी कि करीब चल रहा हूं, हुजूर गौसे पाक के तो कोई आ नहीं रहा, हाथ नहीं मिला रहा। अब जब सारे करीब आ गए तो दिल में ये बात आई कि यार पहली वाली हालत सही थी। क्या दिल में बात आई? पहले वाली हालत क्या थी? पहले करीब था तो अचानक से जब हुजूम लगा तो सबसे पीछे खड़ा हो गया। जब सबसे पीछे खड़ा हुआ तो दिल में यह बात आई यार वो पहली वाली हालत सही थी, कम से कम हजरत का कुर्ब तो मिला था। अचानक से जैसे ही ये सोचा वो लोग जो करीब खड़े थे दूर चले गए और दूर से सलाम करते हुए चले गए। अब ये हैरान हुजूर गौसे पाक का दामन पकड़ा, कहा हुजूर ये मामला समझ नहीं पाया कि ये हुआ तो क्या हुआ। हुजूर गौसे पाक ने फरमाया नहीं समझा तो समझ ले, अल्लाह ने लोगों के दिलों को हमारी मुट्ठी में दे दिया है, हम जब चाहते हैं करीब कर लेते हैं और जब चाहते हैं दूर कर देते हैं। तो आज के इस दौर के अंदर कोई बैठ करके हमसे कहे कि यार हम तो नहीं करते गौसे पाक का जिक्र, तो हम करते तुम इसलिए नहीं करते कि तुम्हारा दिल उनके कब्जे में नहीं, जिनका दिल उनके कब्जे में वही गौसे वरा का जिक्र करते हैं, वही जिक्र गौसे वरा की महफिलों को सजाते हैं, और तुम्हारे दिल को उनके कब्जे में दिया ही नहीं गया, लिहाजा तुम महरूम लोग हो।
तो लिहाजा ये जिक्र मुस्तफा और जिक्र मौसल वला की जो महफिल सजाई गई, अल्लाह पाक इसकी बरकत अहले खाना को नसीब फरमाए। दोस्तों देखिए कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत मैंने आपके सामने तिलावत की। इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने औलिया अल्लाह की शान को बयान किया। किसको बयान किया? मैं साथ साथ आपको बुलवाऊंगा ताकि आपके सवाब का मीटर मजीद बढ़ता रहे ना, आप भी बोलेंगे तो किरामन कातिबीन का कलम क्या होगा लिखना शुरू हो जाएगा। भाई इस आयत में जो मैंने समाज पहले आपके सामने तिलावत की, अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, सुन लो खबरदार हो जाओ कि बेशक अल्लाह के दोस्तों को ना कोई खौफ है ना वो गमगीन होते हैं। अल्लाह ने इस आयत में अपने दोस्तों की शान को बयान किया है। किसको बयान किया है? शान को बयान किया। लेकिन दोस्तों देखिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की आदत यह है कि वो सिर्फ शान ही को बयान नहीं करता, निशान को भी बयान करता है। यानी सिर्फ शान पर इक्तिफा नहीं करता, निशानी भी बताता है। क्यों निशानी क्यों बताता है? इसलिए कि कहीं कोई धोखा ना खा जाए भाई, असल के चक्कर में नकल ना हाथ में आ जाए। तो इसलिए कुरान ने जहां पर शान को बयान किया वहां पर निशानी भी बयान की। मिसाल के तौर पर इसकी एक मिसाल मैं आपके सामने देता हूं। कुरान ने कहा कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सीधा रास्ता मांगा, मौला हमें सीधे रास्ते पर चला दे। अब जब हमने सीधा रास्ता मांगा ना तो जरूरत थी मौला ये भी तो बताना, वो निशानी भी तो बताना, वो सीधा रास्ता किसका। तो अल्लाह ने फिर उसकी निशानी बयान की, का सिरातल लजीन अनमत अलैहि, निशानी भी बयान हो रही है कि उनका रास्ता के जिन पर हमने इनाम किया। हमने कहा मौला थोड़ा सा और वो इनाम किन पर हुआ जरा ये भी तो निशानी बता। तो कहा कुरान खोलो, उमय इल्लाह व रसूल फौलाइका माल लजीना अनअम अल्लाह अलैहिम मिनन नबियीन व सिद्दीकीन व शुहदा व सालिहीन। तुम ये पूछते हो कि इनाम किन पर हुआ? जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे, बस वही लोग इनाम याफ्ता हैं, नबियों में से, सिद्दीकों में से, शुहदा में से, सालिहीन में से। तो देखिए कुरान सिर्फ शान को बयान नहीं करता, साथ साथ निशान को भी बयान करता है। क्यों? इसलिए ताकि धोखा ना खाएं। भाई जिसकी असल की डिमांड होती है ना उसी की नकल मार्केट में आती है, ऐसा है कि नहीं? जब तक कोई डालडा और बनस्पति घी नहीं आया था ना, सारे घी असली थे, असली थे। लेकिन जैसे ही ये डालडा और बनस्पति आ गया तो अब असली बनस्पति का फर्क शुरू हो गया, और जब तक कोई नहीं था सारे असली होते थे भाई। तो अब चूंकि जरूरत थी, औलिया अल्लाह की डिमांड कयामत तक रहेगी और ऐसे लोगों का वजूद इस उम्मत में कयामत तक रहेगा जो दीन की अहया और दीन की तजदीद का काम कयामत तक करते रहेंगे। जब तक इस्लाम कायम और दायम रहेगा कयामत तक, तो ऐसे लोग भी पैदा होंगे कि जो इस्लाम की तालीमात को खत्म करने की कोशिश करेंगे, इस्लाम की तालीमात को मोड़ तोड़ करके पेश करेंगे। तो अल्लाह उन्हीं के लिए हर सदी के सिरे पर एक ऐसी शख्सियत को भेज देगा जो उठा करके उनकी इख्तिलाफात को, उन्हीं की बातों को उन्हीं के मुंह पर मारेगा और हुजूर की सुन्नत को जिंदा करके दीन इस्लाम को नई शक्ल अता कर दे। तो इस उम्मत में कयामत तक ऐसे लोगों का वजूद रहेगा कि जो आते रहेंगे और लोगों को राय हिदायत की तरफ गामजन करते रहे। इसीलिए कुरान में अल्लाह ने सिर्फ शान को बयान नहीं किया, औलिया अल्लाह के निशान को भी बयान किया। शान का बयान की, शान बयान की कि भाई ये अल्लाह के जो दोस्त हैं इन्हें ना कोई खौफ होता है ना कोई गम होता है। भाई खौफ किसे होता है? खौफ आपको और मुझे होता है। किस बात का खौफ? ये मोबाइल मेरे पास है इसके चोरी हो जाने का खौफ, गाड़ी मेरे पास है इसके छिन जाने का खौफ है, कोई माल मेरे पास है, जॉब मेरे पास है उसके चले जाने का खौफ। ये सारे खौफ आपको और मुझे होते हैं। इसलिए इसकी वजह यह है कि मेरी और आपकी तवज्जो सिर्फ इनाम की तरफ होती है। किसकी तरफ होती है? इनाम की तरफ होती है। और ये अल्लाह वाले जो होते हैं इनको जो खौफ नहीं होता, इसकी वजह क्या होती है? व्हाट इज द रीजन ऑफ बिहाइंड दैट? वो क्या वजह होती है इसके पीछे कि इनको कोई खौफ नहीं होता, ये गमजदा नहीं होते? तो इसकी वजह दोस्तों सिर्फ ये है कि मेरी और आपकी तवज्जो इनाम की तरफ होती है, और ये अल्लाह वाले वो होते हैं कि जिनकी तवज्जो इनाम की तरफ नहीं मुनइम की तरफ होती है।
और जब तवज्जो इनाम की तरफ नहीं मुनइम की तरफ हो ना तो टेंशन नहीं होती, फिर गम नहीं होता। क्या मतलब है इसको समझिएगा कि मैं आपको एक वजीफा देकर के आता हूं जा रहा हूं, परेशान ना होने का वजीफा। आज हार्ट अटैक हो रहे हैं लोगों को, क्यों हो रहे हैं? मेरा माल डूब गया, मेरा कारोबार डूब गया। मैंने कहा मेरे भाई इनाम पर नजर थी तभी तो हार्ट अटैक आया, अगर मुनइम पर नजर होती तो हार्ट अटैक नहीं आता। क्यों? जिसने तुझे लाख रुपए का करोड़ों रुपए का कारोबार दिया था वो मुनइम इनाम करने वाला तो अभी भी है, अगर से इनाम चला गया मगर मुनइम है। तो लिहाजा जिसने लाखों रुपए का तुझे कारोबार दिया था वो 1000 और लाख रुपए का कारोबार तुझे और दे दे, तो तू नजर उस मुनइम पर रख, इनाम पर नहीं रख। और जब हम तवज्जो इनाम पर रखते हैं तो परेशानी शुरू हो जाती है। हमने देखा औली अल्लाह की पूरी जिंदगी, खुदा की कसम दौलत जो दुनिया की दौलत इनके कदमों में होती है, मगर देखिए इनकी हाल ये होती है सारी दुनिया की दौलत को अपने जूते की नोक पर रखकर ठुकरा देते हैं, ठोकर मार देते हैं, जरूरत नहीं। क्यों? इन्हें दौलत चाहिए नहीं होती, इन्हें खजाना नहीं चाहिए होता, इन्हें खजाने वाला चाहिए होता। और जिसको खजाने वाला मिल जाए तो खजाने में फिर कहीं जाना नहीं होता, वहीं आना होता है। मैं और आप भाग रहे हैं पैसे के पीछे और पैसा हमसे आगे भाग रहा है। हमारे बुजुर्गों ने कहा इधर क्या भाग रहे हो, उधर भागो जिसके पास ये सब है। क्यों खौफ नहीं होता इन्हें? इसलिए कि ये पाते उसको है कि जिसको पाने के बाद टेंशन नहीं होती इंसान को। ये सब कुछ लुटा देते हैं ना, इनको लज्जत मिलती है। आज हमारी जेब से 1000 रुपए का नोट गिर जाए ना हमें दुख होता है कि यार कहां गिर गया, 10 चक्कर लगाते हैं। और ये पता है क्या करते हैं, जिंदगी भर की जो जमा पूंजी होती है ना सब फकीरों पर सदका कर देते हैं। और फिर पता है क्या कहते हैं, कहते हैं खुदा की कसम जैसी लज्जत इस सारे पैसे को लुटाने के बाद मिली ना ऐसी लज्जत आज से पहले कभी नहीं मिली। इनको लज्जत मिल रही होती है पैसा लुटाने के बाद, हमारा 1000 रुपए गिर जाए 10 चक्कर लगाते हैं। ये सारी दुनिया को लुटा देते हैं लेकिन फिर भी इनको वो नेमत मिलती है। हमने देखा ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त कुरान की आयत उतरी ना, मंजल लजी युक्रिदुल्लाह कर्दन हसना, कि कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे। तो आप देखिए हजरत अबू दहदा रजी अल्लाह तआला उस वक्त हुजूर के पास खड़े थे, हाथ पकड़ा का या रसूलल्लाह क्या अल्लाह हमसे कर्जा मांग रहा है? हुजूर मुस्कुराए फरमाया हाँ अल्लाह कर्जा मांग रहा है। फरमाया उसको तो कर्जे की जरूरत भी नहीं, फिर क्यों मांग रहा है? है इसलिए मांग रहा है कि तू जब उसी का दिया हुआ उसी की माल में देगा, उसी की राह में देगा तो अल्लाह इसके इवज तुझे जन्नत के आला दर्जात अता करेगा। तो हुजूर से बातें करते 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 हजरत अबू दहदा पता है कहां ले गए हुजूर को, अपने बाग में ले गए। और वो बाग अल्लाह अकबर, उस बाग में 600 खजूर के दरख्त थे। कितने थे भाई? एक खजूर के दरख्त के बारे में मैंने पढ़ा 15 से 20 साल लगता है, 15 से 20 साल एक खजूर के दरख्त को तनावर बनने में और उस पर खजूर आने में पूरे 15 से 20 बरस लगते हैं एक खजूर के दरख्त को। और उस बाग में कितने खजूर के दरख्त थे? 600 दरख्त। हमारे 1000 रुपए गिर जाते हैं टेंशन। और इधर हजरत अबू दहदा रजी अल्लाह ने हुजूर का हाथ पकड़ के ले गए, फरमाया या रसूलल्लाह अगर अल्लाह ने कर्जा मांगा है तो अबू दहदा का एक बाग है जिससे बड़ी मोहब्बत करता है, जिसमें 600 खजूर के दरख्त है। फरमाया या रसूलल्लाह आपको गवाह बनाता हूं ये पूरा बाग मैंने अल्लाह को कर्जा दे दिया। हम 1000 रुपए गिर जाए तो टेंशन, क्यों? पता क्या है इनको खौफ और गम क्यों नहीं? फरमाया इसलिए कि इनकी तवज्जो इनाम पर नहीं होती, मुनिम पर होती है। इनको पता है जिसने 600 दरख्त वाला बाग दिया है ना उसी को दूंगा, वो 1200 दरख्त वाला बाग फिर दे देगा। तो वजह क्या है? कुरान ने इनकी शान को बयान किया और शान के साथ दोस्तों निशान को भी बयान किया। फरमाया देखो अब शान तो ये है इनकी, इन्हें ना कोई खौफ होता है ना ये गमज़दा होते हैं, लेकिन साथ साथ याद रखना इनकी पहचान क्या है, अल्लज़ीना आमनु व कानू यत्तकून, ये ईमान वाले होते हैं और बड़े पुख्ता तकवे वाले होते हैं। देखिए ईमान वाले तो आप भी हैं और मैं भी हूं, क्या हम वली बने? क्या विलायत का ताज हमारे सरों पर सजा? इसलिए नहीं सजा कि ये सिर्फ ईमान वाले नहीं होते, साथ साथ तकवे वाले भी होते हैं। और तकवे में इतने पुख्ता होते हैं, इतने पुख्ता होते हैं,
قرآن نے دیکھیے ان کے تقوی کی پختگی کو بیان کس طرح سے کیا, کانو یتقون کے الفاظ آئے. یتقون یہ فعل مضارع ہے, کانو اس سے پہلے ہے, فعل ناقص افعال ناقصہ میں سے. اور جب افعال فعل مضارع سے پہلے افعال ناقصہ آئے نا تو اس کے ترجمے کے اندر استمرار پیدا ہو جاتا ہے. یہ تھوڑی سی نحوی بات ہے, صرفی بات ہے, جس کو میرے خیال سے طلباء کرام ذرا سمجھیں گے کہ جب فعل مضارع پر افعال ناقصہ آ جائے نا, یعنی فعل مضارع افعال ناقصہ کے تحت آئے تو ترجمہ کے اندر استمرار آ جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کانو یتقون کہہ کر اللہ نے ان کے تقوی کی پختگی کو ایسے بیان کیا, فرمایا ان کا جو تقوی ہوگا وہ ایک دن کا نہیں, دو دن کا نہیں, تین دن کا نہیں, چار دن کا نہیں, پانچ دن کا نہیں, بلکہ زندگی کے جس حصے میں اور جس لمحے میں تم انہیں دیکھو گے تمہیں متقیت ملے گی, تمہیں تقوی ان کے اندر ملے گا, تمہیں ان کے اندر اللہ کی رضا اور خوشنودی کا حصول ہی دکھے گا. تم جب ان کو زندگی کے اس حصے میں دیکھو گے یہ اس تقوی پر تمہیں کھڑے ہوئے نظر آئیں گے. اور دوستو یاد رکھنا اللہ کے ولی کی سب سے بڑی کرامت تقوی ہے. کیا ہے تقوی؟ ہمارے بزرگوں نے کہا بھائی کسی کو ہوا میں اڑتا ہوا دیکھو ولی مت سمجھنا. ہم نے کہا حضور ہوا میں اڑ رہا ہے. کہا بھائی ہوا میں اڑ رہا ہے تو کیا ہوا, ہوا میں تو پرندے بھی اڑتے ہیں. پھر کسی نے کہا, انہوں نے کہا اگر کسی کو پانی پر چلتا ہوا بھی دیکھو تو ولی مر سمجھنا. ہم نے کہا حضور پانی پر چلنا کسی کے بس میں کہاں ہے اور وہ چلے پھر بھی ولی نہیں. آپ نے کہا اس لیے اس کا کمال کیا ہے, پانی پر تو مچھلیاں بھی چلتی ہیں. تو ہم نے کہا حضور پھر ولی کی ولایت کا سب سے بڑا کمال کیا ہے؟ فرمایا ولی کی ولایت کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ وہ تمہیں متقی ملے گا. اللہ اور اس کا رسول کا ڈر اس کو ہوگا, یہی نشانی بیان کی اللہ کے ولی کی. آج میں اور آپ جو دھوکے کھا جاتے ہیں نا اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں یہ نشانیاں نہیں پتا ہوتی تو ہم دھوکے کھا جاتے ہیں. ہم نے حضور غوثِ پاک, اب آپ دیکھیے یہ تو ایک عام ولی کی ولایت کا ذکر کر رہا ہوں نا میں, اور جس کو اللہ نے غوثِ پاک بنایا ہوگا, جس کو قدم مصطفیٰ ملا ہوگا ولایت کے اندر, جس کی ولایت کا تاج ماں کے پیٹ سے نہیں, وَلَنَ الْوِلَایَتُ مَنْ عَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. حضور غوثِ پاک نے فرمایا مجھے ولایت اس وقت مل گئی تھی جب روحِ عالمِ ارواح میں تھی, اللہ نے ولایت کا تاج مجھے اسی وقت عطا کر دیا. جس کو وہاں سے ملی ہو ولایت, وہاں سے ملی ہو, بتائیے پھر اس کے تقوی کا عالم کیا ہوگا. لیکن دیکھیے آج تو ہمارے ہاں لوگ صرف نسبتوں پر پھولتے ہیں. میں یوں ہوں, میری نسبت یہ ہے, میں کہتا ہوں بھائی تمہاری نسبت کوئی بھی ہو حضور غوثِ پاک سے بڑھ کر نسبت نہیں ہو سکتی. امام حسن سے بھی مل رہا ہے سلسلہ نسب, امام حسین سے بھی مل رہا ہے. ابھی امام حسین مولا علی کا نام آ رہا تھا سب جھوم رہے تھے, تو میں کہتا ہوں غوثِ پاک کون ہے؟ ایک طرف سے نسب امام حسن سے ملے, دوسری طرف سے نسب امام حسین سے ملے, لیکن دیکھیے حال تقوی کا کیا ہے. اس غوثِ پاک کو بھی مجاہدات کی راہوں سے گزرنا پڑا, عبادات کرنی پڑی, مجاہدات کرنے پڑے, ریاضتیں کرنی پڑی. پلیٹ میں رکھ کر کے نہیں مل گئی تھی قطبیت, پلیٹ میں رکھ کر نہیں مل گئی تھی غوثیت. کیا کرنا پڑا, اتنی اعلیٰ نسبت. لیکن آپ دیکھیں اتنی اعلیٰ نسبت ہونے کے باوجود بھی غوثِ پاک کو مجاہدات کرنے پڑے. کیسے مجاہدات ہیں دوستو, پڑھ کے دیکھ لینا, نہ آنسو نکلے نہ رو, تو پھر مجھ سے پوچھنا. وہ غوثِ پاک جن کا نام لے کر ہم کہتے ہیں یار نام لو تو بس مصیبتیں ٹل جاتی ہیں, میں کہتا ہوں میرے بھائی اس نام میں بھی جو تاثیر پیدا ہوئی ذرا دیکھ لینا ان کا. انہوں نے جس طرح سے عبادت اور 40 سال تک کرخ کے بیابانوں کے اندر غوثِ پاک عبادت اور مجاہدات میں رہے, اپنے خواہشات نفس کو توڑتے رہے, مروڑتے رہے, اس کے اوپر حملے کرتے رہے 40 سال تک. فرماتے ہیں کبھی تو پتے کھانے پڑے, کبھی تو صرف پانی پینا پڑا, اور کبھی ایسا لمحہ بھی آیا کہ کچھ بھی نہ کھایا. کیا کر رہے ہیں مجاہدات, نسبت کتنی اعلیٰ کہ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ جیسی شخصیت بھی خراج عقیدت پیش کریں کہ ہم اعلیٰ حضرت کو کتنا مانتے ہیں. ہم کہتے ہیں یار اعلیٰ حضرت تو وہ ہیں کہ جب پیر کے پاس گئے نا تو پیر نے دامن پکڑا اور پیر صاحب نے سید شاہ علیہ رسول نے کہا تھا اے احمد رضا بڑی دیر کر دی آنے میں, بڑی دیر کر دی, اور جیسے ہی آئے تو 13 سلسلوں سے خلافت بھی دے دی تھی پیر صاحب نے اعلیٰ حضرت کو. اور پھر پیر صاحب خود فخر کر کے کہتے ہیں, فرماتے ہیں اگر مجھ سے مولا نے پوچھا نا
कि ए आले रसूल तुम हमारे लिए क्या लाए, तो पीर साहब कहते हैं अहमद रजा का हाथ पकड़ के कहूंगा तुम्हारे लिए अहमद रजा को लाया। अब वो अहमद रजा जिन जो पीर का फकर है वो अहमद रजा, उनसे पूछा गया हुजूर ये बताइए आप किसको पेश करेंगे बरोज़े महशर, आपके पीर तो आपको पेश कर रहे हैं, आप बताइए ना आप किसको पेश करेंगे। तो झूम कर बोले तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी जो तेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। समझ रहे गौसे पाक का मकाम समझिए, आला हजरत वो है कि जो पीर का फकर और जो अहमद रजा का फकर है वो है गौसुल वरा। बुजुर्गों से फरमाते हैं तेरी सरकार में लाता है रजा, इधर रजा तो उनको शफी लाएगा ना जो तेरा गौस है और लाड। और फिर झूम करके मनकबत लिखी वह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा, सर भला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते आंखें वो है तलवा तेरा, तू हसनी हुसैनी क्यों ना मुहयुद्दी हो ए खिजर, मजमाए बहराइन है दरिया तेरा, क्यों ना कादिर हो के तू इब्ने अबुल कादिर है, क्यों ना कासिम हो के तू इब्ने अबुल कासिम है, क्यों ना कादिर हो के मुख्तार है बाबा तेरा, वाह क्या मर्तबा है गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा। आप देखिए ये है आला हजरत जो हुजूर गौसे पाक को खिराज अकीदत पेश कर रहे हैं। तो हुजूर गौसे पाक का मकाम देखिए ना फिर क्या होगा कि जिनका मकाम इतना आला उनको फिर भी मुजाहिदात करने पड़े, रियाजतें करनी पड़ी। दोस्तों में ज्यादा तवील गुफ्तगू की तरफ जाना नहीं चाहता, अपनी गुफ्तगू को जल्दी से इख्तिसार की तरफ लाऊंगा और फकत इतनी बात कहूंगा कि देखिए हम हुजूर गौसे पाक की निस्बत से कादरी कहलाते कि नहीं। कौन कौन कादरी कहलाता है भाई, सभी है ना माशाल्लाह, जब ही तो उर्से गौसुल वरा में बैठे हैं हम सारे। हुजूर गौसे पाक की निस्बत हमें हासिल, तो मैं कहता हूँ हुजूर गौसे पाक के जरा वाज़ और इरशादात पर भी तवज्जो दिया करो। आपकी सीरत और आपकी तालीमात इस वक्त आपकी सीरत और तालीमात की हमें अशद जरूरत है। जिस वक्त हुजूर गौसे पाक ने वाज़ और इरशाद का सिलसिला शुरू किया ना उस वक्त मजहबी कश्मकश में लोग मुब्तिला थे, अखलाकी इकदार खत्म हो चुकी थी। उस लम्हे में गौसे पाक ने बैठकर बगदाद मुअल्ला की सरजमीन पर लोगों के कुलूब अजहान को ऐसा पाक किया कि उनकी फिक्र आखिरत को जो है उजागर किया उनके सीनों में उनके दिल के अंदर, और फिर एक खामोश इनकलाब आपने उनकी जिंदगी के अंदर बर्पा कर दिया। ये गौसे पाक है कि जिन्होंने अपने मानने वालों को कुछ नसीहतें की थी, बड़े गैरत वाले थे गौसे पाक। हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया दोस्तों क्या फरमाते हैं, फरमाते हैं लोगों सुनो कि तुम देखते हो कि एक कुत्ता भी अपने मालिक को नफा देता है। दोस्तों जरा तवज्जो दीजिएगा गौसे पाक की नसीहत, तुम देखते हो कि एक कुत्ता भी अपने मालिक को नफा देता है कि कभी तो उसकी हिफाजत करता है, जरात की हिफाजत करता है, कभी तो उसके घर की हिफाजत करके उसको नफा देता है, कभी तो चोरों से चक्कों से बचा करके उसको नफा देता है, और फिर उसको इसके इवज मिलता क्या है कुत्ते को। हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं रात को चंद टके मिलते हैं रोटी के। तवज्जो गौसे पाक अपनी वाज़ इरशादात के अंदर ये तवज्जो दिला रहे हैं तुम्हारी और मेरी, कह रहे हैं कि एक कुत्ता जिसको चंद टके मिलते हैं खाने को रात को वो भी अपने मालिक को नफा देता है, जरात की हिफाजत करके उसकी हिफाजत करके उसके घर की हिफाजत करके उसको नफा देता है। उसे पाक जलाल में आकर के कहते हैं कि तुम तो अल्लाह की नेमतें पेट भर भर के खा रहे हो, उसकी नेमतें तुम जो चाहते हो खाते हो, जो चाहते हो पीते हो, उसकी पेट भर भर के नेमतें खाते हो, मगर फिर भी उसकी नेमतें खा करके उसकी मंशा को पूरा नहीं करते, उसके हक को अदा नहीं करते, उसने जो हक तुम पर दिया लाजिम किया। फरमाए एक कुत्ता जिसको चंद टके मिले वो तो मालिक को नफा दे, और जिसको सारी नेमतें मिले पेट भर भर के और वो अपनी उन नेमतों से रब की मंशा को पूरा ना करे। दोस्तों ये एक सवालिया निशान है तुम्हारे और मेरे लिए। उसे पाक का इरशाद याद है फुतूर रब्बानी के, फतहुर रब्बानी के अंदर आपके इरशादात मौजूद है जिसमें आपने लोगों को तलकीन की है। ये उन तलकीनों में से एक तलकीन मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूं। फरमाया कि देखो कुत्ता मालिक को नफा देता है, मैं और आप जो मालिक के बंदे हैं खालिक के बंदे हैं। दोस्तों हम क्या कर रहे हैं जरा हम ये पूछें। हुजूर गौसे पाक की सीरत सबसे आला, उनका उनकी निस्बत का फैजान हमें जरूर मिलेगा, मगर याद रखना उन अदाओं को उस तर्ज को और उस तरीके को हमें लेकर के जाना होगा जो हुजूर गौसुल वरा ने इख्तियार किया था। आपने 40 साल तक ईशा के वजू से फजर की नमाजें पढ़ी, कितनी
40 साल तक, 15 साल तक आपने हर रात को एक कुरान खत्म किया और 1000 नवाफिल पढ़े, ये हुजूर गौसे पाक की इबादत और रियाजत है। दोस्तों हम उनसे निस्बत जोड़ने वाले हैं ना, तो हमें हमारी उनकी मोहब्बत हमसे ये तकाजा करती है कि हम उनकी इस इबादत वाली अदाओं को कब अपनाएंगे, उनकी इस अंदाज को हम कब अपनी जिंदगी के अंदर जगह देंगे। और खुदा की कसम जिस दिन हमने उनकी अदा को अपनाया तो इंशाअल्लाह गौसे पाक का फैजान कमा हक्कुहु, बल्कि हम ये कहते हैं कि हुजूर गौसे पाक का फैजान वो मिलेगा जो आज से पहले किसी को अता नहीं हुआ होगा। लेकिन अगर वो फैजान चाहिए कमा हक्कुहु, तो उस फैजान को हासिल करने के लिए उस राह को इख्तियार करना होगा जिस राह के मुसाफिर हुजूर गौसे आजम थे। अगर उस राह को इख्तियार नहीं करोगे दोस्तों तो मामला क्या होगा, गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए कि वो दावा तो रद्द कर दिया जाता है जिसकी दलील पेश ना की जा सके। काजी साहब के पास आप दावा दायर करें और काजी साहब कहें भाई दलील लाओ, तो आप कहें भाई दलील तो कोई नहीं हो, बोलेंगे भाई वापस जाओ, तुम अपने दावे के अंदर खोखले हो। तो लिहाजा दोस्तों कहीं ऐसा ना हो, बुजुर्गों से पाक से मोहब्बत तो है मगर चूंकि सजदे नहीं है नामे अमल में, इबादत नहीं है, रियाजत नहीं है, नमाजें नहीं है, रोजे नहीं है, हज नहीं है, ज़कातें नहीं है, तो कहीं फंस ना जाए। लिहाजा उनकी अदाओं को अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह हुज़ूर-ए-ग़ौस पाक का फैजान का हक मिलेगा। अल्लाह पाक मेरी आपकी हम सबकी हाजिरी को अपने बारगाह में शर्फ़े कबूलियत नसीब फरमाए। जिंदगियां खत्म हुईं और कलम टूट गए मगर तेरे औसाफ़ का एक बाप भी पूरा ना हुआ। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।